चलाते हैं इसको। देखो गाइस, हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आप लोगों को देख सकते हो मेरा नाम क्या है, मेरा H2 आ रहा है गाइस। चलो मेरा H2 आ रहा है और हम लोग आज जाने वाले हैं सुपर बाइक राइड के लिए। क्या बोलते हो? एकदम गाइस, आज मस्त जाके राइड करेंगे सुपर बाइक का। ये बहुत अच्छे से चलाने लगी है तो मैं सोचा चलो इसको एक सुपर बाइक का राइड दे ही देते हैं। क्या बोलती हो अमन? मुझे लेट हो रही है। कितना बज रही है अभी? हाँ 2 बज गया। देखो गाइस 2 बज गए। जल्दी से चलो चलो यार, यहाँ से निकलते हैं, चलते हैं, लेट्स गो। अरे यार कितना धूम। देखो देखो, रेस करो क्या, रेस हो जाए यहाँ पे, थोड़ा सा रेस हो जाए। मेरे से जीत नहीं पाओगी, बेकार बेकार हार जाओगी। पहले मुझे पानी पीना है, अपना नहीं पानी पीना है, अब ठंडा लग रही है। आज बाइक लेकर न्यू टाउन जाऊंगी, क्या रिएक्शन होती है पुलिस को देखती हूँ। हाँ देखो लड़की कितना, ये तो मैं बच्चा लगता हूँ। अरे यार चुप करो। मस्त लग रही है, मस्त लग रही है, पागल का। चलो यार निकलते हैं। न्यू टाउन में जाऊंगी तो पुलिस पकड़ेगा ना, एकदम कंफर्म पकड़ेगा। सामने मिरर नहीं है। और कल भी मुझे सर्विस सेंटर बाइक लेके जाना है, क्योंकि मुझे कॉल आया था सर्विस का टाइम हो गया मेरा बाइक का। कल मुझे सर्विस सेंटर जाना है, टाइम हो गया बाइक सर्विसिंग का। सर्विस सेंटर बाइक लेके जाना पड़ेगा, हो गया टाइम। तुम भी जाओगी? मेरा सर्विस का टाइम हो गया। क्या बोलूँ, सुपर बाइक मुझे राइड कराएगा। सेट है, चलो। आज न्यू टाउन में बाइक लेके जा रही हूँ पहली बार, पता नहीं। चलो चलो चलते हैं न्यू टाउन। देखो गाइस, तो न्यू टाउन में मिलती हूँ, ओके बाय। अच्छा तो अभी ना हम लोग एंट्री कर चुके हैं फाइनली। कब है? इको पार्क में फाइनली आ गया। क्या बोलते हो अमन? देखो यार कितना सारे लोग हैं, मेरे को तो दिल से खुशी हो रही है। और एक्चुअली मेरा बाइक वहाँ पे पार्क कर दिया मैंने। अमन बोला ये बाइक को ले चलाओ, बहुत ट्रैफिक है। बोट पे घूमना है मुझे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, अरे मैं देख रही हूँ ना सामने, तो यहाँ पे देख सकते हो यार कितना अच्छा जगह है। मुझे बहुत अच्छा फील हो रही है, पता है। तुम्हारा सुपर बाइक कहाँ पे है? देखो अंकल, रेस करोगी क्या? अंकल नहीं रेस करेंगे, छोड़ो। अंकल को रेस करना भी नहीं आती। धक्का मारो इस लोगों को, धक्का मार दूं क्या? धक्का मार दूं क्या? चाचा को धक्का मारूं क्या? रेस होगा क्या? वो बोले नहीं होगा रेस। हमारे कितना टाइट है देखो, आराम से, नहीं जोर से। हाँ नहीं, बात नहीं, वो नहीं हुआ। हमारे कितना टाइट है देखो, कंजूस यार। करके बोलो, मजा आ गया ना एकदम।
मजा आया कि नहीं आया बोलो? मजा आया कि अमन मेरा बाइक पे बैठता है तो बहुत डरता है। बुलेट पे रेस होगा, बुलेट पे रेस होगा। ये देखो हेलमेट पहन करके आ गई। अब तो ठीक से चलाना भी नहीं आते है इसको। देखो गाइस सब लोग तो घूम घूम के एकदम देख रही है ना, घूम घूम के देख रही है क्या? इसको खोलो ना अमन, उसको खोलो ना। अरे तो पूरा डर रही है ना एकदम से। अरे इसको खोलो ना, इसको खोल के चलो, चलो ना। भाई तो डर गया एकदम। अरे ठीक है ओके सब वीडियो बना रही है सब लोग एकदम। तभी मेरे को अगर सुपर बाइक का राइड दे रही है, मेरे को इतना डर लग रही है, मतलब क्या बोलूं। क्या बोलना चाहती हूँ? बहुत डराया गाइस, इसको बहुत डराया। बहुत इसको डराया भाई, इसको डराने में ना भाई बहुत मजा आता है। मेरे को बहुत डर लग रहा है। कौन सा मॉडल है? 1000 पुराना मॉडल है ना? तो पुराना मॉडल है तो क्या हुआ, मतलब ना कैसा लगा? और बहुत है और वो तो अच्छा लग रहा है इससे ज़्यादा। और अमन का नया बाइक कब आएगा? जल्दी आ रहा बस। तब तो मैं एकदम इंजॉय करूंगी। अमन का नया बाइक आएगा तो क्या बोलती हो? 2 किलो चलाने की